हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे रिव्यू चैनल पे। आज मैं अनबॉक्स और रिव्यू करने वाला हूँ एंट ई स्पोर्ट्स की तरफ से ये मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड। ये फुल साइज़ मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड है। इसमें रेड ऑटेमो स्विचेस के साथ आता है। ये पूरा ही कीबोर्ड मैकेनिकल है, कोई मेम्ब्रेन कुछ नहीं है। मैं इसका प्राइस आपको बताने वाला हूँ। मॉडल आप देख सकते हैं MK1850। प्राइस है 4300। मैंने अमेज़ॉन से ख़रीदा 1200 रुपये में। पूरा साल भर इसका प्राइस 2200 से 2600 बीच के चलते रहता है। इसका यूनिक फीचर है, आप देखिए इस प्राइस में फुल साइज़ कीबोर्ड, ऑटेमो रेड स्विचेस और वॉल्यूम नॉब, कंट्रोल एंड म्यूट बटन सब मिलता है। बॉक्स खोलते आपको मिलेगा 3 रेड ऑटेमो स्विचेस स्पेयर पीसेस। ये हॉट स्वैपेबल है, उसके साथ हॉट स्वैपेबल टूल्स भी दिए। ये रहा आपको की कैप पुलर और स्विच पुलर, और कंपनी ने एक्स्ट्रा एक USB टाइप C OTG केबल भी दिया है ताकि आप टैबलेट, मोबाइल फ़ोन या लैपटॉप्स, नए जनरेशन लैपटॉप्स जिसमें USB-C है उसमें लगा के यूज़ कर सकते हैं। चलिए कीबोर्ड को निकालते हैं। ये रहा कीबोर्ड, फुल साइज़ 104 कीज़ है, और यहाँ पे की कैप हटा के देखिए ये रेड ऑटेमो स्विचेस है। कीबोर्ड का पूरा बॉडी ऊपर से नीचे चारों तरफ पॉलीकार्बोनेट अच्छा क्वालिटी का प्लास्टिक है, कोई मेटल का यूज़ नहीं किया हुआ है। पर आपको ऐसा नहीं लगेगा कि ये बहुत लाइट वेट वैसा कुछ है, आपको अच्छा क्वालिटी का फील देगा ये। आप देख सकते हैं मैं की पुलर यूज़ कर रहा हूँ। किसी किसी कीज़ को निकालने में मुश्किल होता है, जहाँ पे गैप नहीं है वहाँ पे निकाला नहीं जा सकता है, तो ये कंपनी को देखना चाहिए। देखिए नीचे वाला की में स्पेस था तो निकाल पाए। और ये रहा इसका साउंड। जिनको पता नहीं है, ब्लू स्विचेस के हिसाब से रेड स्विचेस सॉफ्ट और कम साउंड वाले होते हैं। ये रहा वॉल्यूम नॉब, और प्रेस करेंगे तो म्यूट अनम्यूट बटन। देखिए पूरा प्लास्टिक बिल्ड है, लगेगा मेटल की तरह पर ये प्लास्टिक है। ये रहा USB टाइप C, जहाँ पे आपको डिटैचेबल USB टाइप C केबल दिया गया है। देखिए साइड में आपको दोनों तरफ LED लाइट्स भी है, वो भी मैं आपको चला के दिखाऊंगा। बैक देखिए पूरा प्लास्टिक है। यहाँ पे कीबोर्ड को लेवल रेस करने के लिए 2 लेवल है, एक छोटा सा और हायर लेवल। तो आप अपना इंक्लिनेशन या एंगल कीबोर्ड का 2 लेवल में कर सकते हैं। 4 रबर ग्रिप फीट है, तो ताकि आपका कीबोर्ड डेस्क के ऊपर ना खिसके। चलिए ये रहा USB टाइप C केबल जो दिया है। इसका लंबाई है 5 फीट। मेरे को थोड़ा छोटा लगा, लंबाई में 6-7 फीट देना चाहिए था। और ये नॉन ब्रेडेड है, और केबल का मोटाई भी पतला है। आप देख सकते हैं क्वालिटी में कहीं ना कहीं कंपनी को थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ा, क्योंकि USB टाइप C पोर्ट थोड़ा यहाँ वहाँ लूज़ है, पर कनेक्शन में कोई इशू नहीं है। चलिए यहाँ पे देख सकते हैं दूसरे कीबोर्ड के हिसाब से 2 साइड जोन रेड कलर का LED दिया हुआ है दोनों तरफ। कीबोर्ड का जो LED है 5 जोन्स में है, आप देख सकते हैं। एक है येलो, एक है रेडिश ऑरेंज, पर्पल, लाइट ब्लू और एक पिंक। और 2 साइड में है जोन्स, वो है रेड कलर का, तो वो भी आपको दिखाऊंगा। कीबोर्ड में कोई सॉफ्टवेयर नहीं है, जो आपको यूज़ करना है सभी ऑन बोर्ड फंक्शन की से आपको कंट्रोल करना पड़ेगा। फंक्शन और L दबाएंगे तो साइड जो LED लाइट है उसमें कांस्टेंट ऑन रहेगा, और एक बार प्रेस करके तो ब्रीथ इन इफेक्ट, थर्ड टाइम प्रेस करके तो ऑफ हो जाएगा। तो 3 मोड है। कीबोर्ड में टोटल 17 रेनबो एनिमेशंस दिए गए हैं, और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कीबोर्ड में जो कीज़ है सब LED पास थ्रू है, और नीचे कीबोर्ड के नीचे एक डिफ्यूज़र भी दिया हुआ है ताकि आपका की के पास से भी लाइट निकले और की के थ्रू से भी लाइट आ जाए। अब एनिमेशंस मेरे हिसाब से ठीक है, मैं कांस्टेंट ऑन करके रखता हूँ। डेडिकेटेड एनिमेशन बटन भी दिया हुआ है। आप गेम खेले या काम करे तो कभी कभी एक्सीडेंटली ये दब सकता है, तो आपका कीबोर्ड का एनिमेशन चेंज हो जा सकता है, तो वो आपको एक ध्यान में रखना पड़ेगा। फंक्शन और अप डाउन करेंगे
तो इससे आपका ब्राइटनेस कम ज़्यादा होगा। कीबोर्ड के थ्रू यूज़ करके तो आपको 3 लेवल ब्राइटनेस मिलेगा, हाई, मीडियम एंड लो, एंड ऑफ या ऑन। लेफ़्ट और राइट कीज़ यूज़ करके फंक्शन की के साथ तो एनिमेशन का स्पीड आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, वो मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं एरो कीज़ यूज़ करने के बाद कितना स्पीड हो जा रहा है। कीबोर्ड में एक अजीब सा फीचर दिखा है, ये कंपनी को देखना चाहिए। कुछ एनिमेशंस में आप ब्राइटनेस कंट्रोल बिल्कुल नहीं कर पाएंगे, कुछ में कर पाएंगे तो एनिमेशन के टाइम आपका ब्राइटनेस ज़्यादा कम करेंगे तो ऑफ हो जाएगा। तो ये अनकंसिस्टेंसी है। 17 एनिमेशंस है, कुछ में काम करेगा, कुछ में स्पीड काम करता है तो ब्राइटनेस नहीं करता है, ब्राइटनेस करता है तो स्पीड नहीं। तो ये मतलब कंपनी ने एक ऑब्वियसली बजट कम करने के लिए ये किया है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं नंबर की के लिए एक डेडिकेटेड लाइट दिया हुआ है, कैप्स लॉक के लिए भी है, और लास्ट वाला है विंडोज़ की। यहाँ आप गेमिंग कीबोर्ड है तो ऑब्वियसली विंडोज़ की फंक्शन लॉक कर सकते हैं, तो यहाँ पे आपको एलईडी भी दिखाएगा। अब चलिए, इसमें इस रेंज में आपको एक डेडिकेटेड वॉल्यूम नॉब में मिल रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं वॉल्यूम नॉब डेस्कटॉप में जब भी घुमाएंगे 2 करके 2% करके आपका वॉल्यूम कम ज़्यादा कर सकते हैं, देखिए। और जब बीच से प्रेस करके बटन को म्यूट अनम्यूट। और यहाँ पे और एक फंक्शन है, वॉल्यूम छोड़ के भी आप इसे 3 सेकंड प्रेस करके रखेंगे बटन को तो ये ऑटोमेटिकली इल्यूमिनेशन एंड एनिमेशन मोड में शिफ्ट हो जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये घुमाएंगे तो यहाँ से आप कंट्रोल कर पाएंगे एनिमेशन के ब्राइटनेस को। अजीब फीचर इसमें लगा कि जब नॉब यूज़ करेंगे तब आप ब्राइटनेस को 8 लेवल तक कंट्रोल कर पाएंगे, और फंक्शन और अप डाउन एरो की यूज़ करेंगे तो सिर्फ 3 लेवल ब्राइटनेस आप कंट्रोल कर पाएंगे। तो ये बहुत अजीब लगा, क्योंकि कीबोर्ड में भी आप फंक्शन और अप डाउन एरो की देके 8 लेवल ब्राइटनेस दे सकते थे, पर नॉब में आपने 8 लेवल दिया है, कीबोर्ड में सिर्फ 3 लेवल। तो ये मेरे को अजीब लगा। चलिए, कीबोर्ड का लेटेंसी टेस्ट, गेमिंग कीबोर्ड है। अब लेटेंसी तो वायर्ड कीबोर्ड है तो उतना फ़र्क नहीं पड़ता है, फिर भी आपको दिखा देता हूँ। 7 मिलीसेकंड्स रेस्पॉन्स टाइम है, और देखिए 142 हर्ट्ज़ मैक्सिमम। कंपनी ने लिखा है 26 एंटी घोस्टिंग कीज़, बिल्कुल गलत है। ज़्यादा से ज़्यादा मैंने सब हाथ उंगली दबा के प्रेस कर पाया 12 कीज़, उससे ज़्यादा आपका दबेगा नहीं। आप नंबर पैड में सबसे ज़्यादा 4 से 5 की दबा पाएंगे, और यहाँ पे कीबोर्ड में 1 से 3 की। तो यहाँ पे देखिए सब कीज़ रजिस्टर नहीं होते। कीबोर्ड में जब यूज़ करें गेमिंग के लिए आपके हाथ में 10 उंगलियाँ हैं, ज़्यादा से ज़्यादा 10 से 12 कीज़ आपको एंटी घोस्टिंग में मिलेगा। आपका बजट 1000 से 1500 के बीच में है तो आप ये आँख बंद करके ये कीबोर्ड ले सकते हैं। यहाँ वहाँ थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ होगा, ऑल कीज़ एंटी घोस्टिंग नहीं है, रेड स्विचेस मिल रहा है, फुल साइज़ मिल रहा है, मैं ये आपको रेकमेंड कर सकता हूँ। होप आपको मेरा रिव्यू और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।